गाइस ये मैं बना रही हूँ कच्चे आम का अचार। जैसे जैसे रेसिपी में मैं आपको दिखा रही हूँ वैसे ही तरीके से आपको ये आम का अचार बनाना है। कच्चे आम कच्चे कैरी का अचार आपको ये बना के आपको खाना है। और आपको मेरे आने वाली वीडियो के लिए आप लोगों को कैसा लगा ये अचार, आप लोगों को इस तरीके से ही बनाना है ये अचार और बताना है कि कैसा लगा आपको कमेंट में। ओके गाइस।